हमें आकर्षित करती है। अमेज़न के जंगलों में कुछ वृक्ष सूर्य की दिशा में बढ़ते हैं, लेकिन यह प्रक्रिया कई महीनों में पूरी होती है। यह प्राकृतिक प्रक्रिया हमें यह भी बताती है कि कैसे ये जीवित प्राणी अपने अस्तित्व के लिए संघर्ष करते हैं। कुछ वृक्ष मानवों के लिए हानिकारक होते हैं, यहाँ तक कि वे जानवरों का मांस भी खाते हैं। यह हमें यह याद दिलाता है कि प्रकृति कितनी जटिल और चकित करने वाली है, जहाँ हर जीव का अपना विशेष स्थान होता है। अमेज़न का जंगल खतरनाक जीवों, वृक्षों और पौधों से भरा हुआ है, जो इसे एक अद्वितीय और खतरनाक स्थान बनाता है। यहाँ जीवन का एक ऐसा चक्र है जो हमें सिखाता है कि कैसे हम अपने आसपास के पर्यावरण का सम्मान करें। अमेज़न वन में शोध करने वाले वैज्ञानिकों ने सदियों से इस विशाल क्षेत्र की जैव विविधता का अध्ययन किया है। उनका कार्य हमें यह दिखाता है कि ज्ञान और अनुसंधान के माध्यम से हम अनजानी दुनिया के रहस्यों को उजागर कर सकते हैं। 1975 में एक ब्रिटिश महिला ने अमेज़न वन में एक अजीब जीव का सामना किया, जो आधा इंसान और आधा प्राइमेट था। इस अनोखे अनुभव ने उस समय के जीवों की धारणा को चुनौती दी और हमें याद दिलाया कि प्रकृति में हमेशा कुछ नया देखने को मिलता है। अमेज़न वन में कई विशेष प्रजातियों के सांप पाए जाते हैं, जैसे कि अनाकोंडा, जो कई अन्य जगहों पर नहीं मिलते। यह जीव हमें यह बताता है कि विविधता की सुंदरता में कितनी शक्ति है, जो जीवन के हर तत्व को अद्वितीय बनाती है। अमेज़न के जंगल में टाइटन प्रजाति के सांपों की खोज चल रही है, जो कि आज भी जीवित हो सकते हैं। ये सांप अन्य सांपों की तुलना में बहुत बड़े तथा रहस्यमय हैं, और उनकी मौजूदगी हमें यह सोचने पर मजबूर करती है कि क्या हम प्रकृति की गहराइयों को पूरी तरह समझ पाते हैं। अमेज़न के जंगल में छोटी छोटी चींटियां भी अत्यधिक खतरनाक साबित होती है, और उनका काटना बेहद दर्दनाक होता है। यह जानकारी हमें सतर्क रहने की आवश्यकता का एहसास दिलाती है, क्योंकि यहाँ की हर प्रजाति में जीवन का एक महत्वपूर्ण संदेश छिपा है। अमेज़न के जंगल में 6 फीट लंबे मकड़ियों की मौजूदगी की चर्चा है, जो अपने बच्चों को भी मार सकती है।